अस्सलाम वालेकुम, क्या हाल है सब दोस्तों। मेरा नाम असलार है। सुना रहा एक न्यू वीडियो ना आई जी वीडियो में तो डेरा वगैरह दिखाया गया, गंदम दिखाने एक चंगी भली वीडियो हुई है। माशाअल्लाह ओ माशाअल्लाह बच्चों साहब आए हुए। ओए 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 गंदे ओए ओए। हाँ क्या कोदर जाना है बड़े बच्चे ने, कोदर जाना है, कोदर जाना है जी। इसके भी आइडिया है। हाँ देखो कनक जड़ी है इतने वढ़ के मालन पाने पीला जो है पैसा कलर पाने पे इतने। हाँ जी रमज़ान चल रहा है माशाल्लाह। पट्ठियां लाया अज पानी चौथा लोग आने पे भी दिखाने उधर दी सब दिखाऊंगा आज। पिछली वीडियो अपलोड की थी, कोई व्यू नहीं आए, उस तो बाद वीडियो नहीं बनाई, दोबारा वीडियो अपलोड कर रहे हैं तो रिस्पांस ही नहीं आता है। वैसे मैं थंबनेल वीडियो अपलोड करता है, मैंने बनाने नहीं होंगे, यूट्यूब चैनल बनाया। साढ़ा सुबह सारा निकले है तो तक सफाई हुई है इसकी। पट्ठे ने निके निके असी बढ़ते होंगे, वीडियो आंदा रहा मैं यूट्यूब चैनल पर ना रहे ने कां लालियां मजे कर रहे हैं ना रमजान। दोस्तों आ साडी गंदम है जी साड़ी अपनी जमीन च है। तो पैरी हूँ बाली चमक रही।
बाकी उस वाली पिछली वीडियो दिखाई तुहानू किसे देखी हो तो गंदम वीडियो पसंद आए लाइक करया करो शेयर भी करया करो तो पहले तो व्यू भी कोई नहीं करता जे करता है भी कोई तो लाइक भी करते ही करो मेहरबानी तुहाडी जनाब।